और उसके बाद फिर फार्मी मुर्गी के पास मैं गया तो आराम से हाथ आ जाती है, इतने ड्रामे नहीं करती। इसको हाथ पे बिठा के मैं ले गया सीधा मुर्गी के पास। इनको बंद करने के बाद मैं चला गया सील मुर्गी के पास और इसके पिंजरे के बाहर जो ईंट पड़ी होती है इसको मैंने जल्दी से साइड पे किया और इनके पिंजरे का दरवाज़ा मैंने खोल दिया ताकि ये बाहर आ जाएं। और जैसे ये बाहर आए तो मैंने साथ ही इनको कनक थोड़ी सी डाल दी कि ये खाना शुरू करें। वैसे भी ये कनक बड़े शौक से खाते हैं। इतने में मैंने कनक थोड़ी सी और ली और जाके फार्मी मुर्गे को डाल दी। मुर्गा भी बड़े शौक से खाता है, मुर्गी नहीं खाती। इसको मैं फीड डालूंगा। इतने में यार मुझे याद आया कि मैंने बटेरों को भी खाना डालना, तो मैंने बाजरा और फीड दोनों उतार ली। बटेरों को अभी मैं फीड डालूंगा क्योंकि जिससे मैं लेकर आया था उसने कहा था अभी आप इनको फीड डालें, जब ये थोड़े बड़े हो जाएंगे उसके बाद आप इनको जो मर्जी खाने के लिए डाल दें, ये खा लेंगे। तो मैंने थोड़ी सी फीड ली और मैं चला गया इनको फीड डालने के लिए और साथ ये देखने की ये फीड ये खाते भी हैं कि नहीं खाते, कि इनको कुछ और डालूं। लेकिन यार इनको जैसे ही मैंने फीड डाली तो इन्होंने तो बड़े शौक से फीड खाई।